चलो अपना काम करते हैं, चलो जल्दी से भरो इसको और जल्दी से लप्पू के पास लेके चलते हैं, जल्दी जल्दी। हाँ ये कौन है? लप्पू भाई तुम्हारा भुट्टा लेकर मैंने रख दिया क्योंकि बारिश होने वाली है। हाँ बारिश? ऐसा कुछ तो दिख, अरे बूंदे तो गिर रही हैं, लगता है बारिश होने वाली है। चलो ये इन्होंने सही किया, हम लोग चलते हैं। अरे बुला ले यार, खाने को बुला ले। अरे तुम दोनों कहाँ जा रहे हो? आओ साथ में खाना खाते हैं। चीयर्स चीयर्स। दोस्तों वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब।